हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आपके द्वारा पूछे गए कुछ कमेंट्स के बारे में। पर उससे पहले एक छोटा सा मैसेज, अगर अभी तक आपने हमारी ई बुक परचेस नहीं किए हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहां से आप ये ई बुक जो है परचेस कर सकते हो। इंग्लिश और हिंदी में आपको ये ई बुक मिल जाएगी। तो हम लोग रुक करते हैं हमारे वीडियो पे। तो कुछ कमेंट्स के बारे में लोग बात कर लेते हैं। सबसे पहला हमारा कमेंट आ रहा है कि टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट ऑन द स्पॉट आएगा क्या। तो यहाँ पे जो आपकी टाइपिंग टेस्ट या फिर कंप्यूटर स्किल टेस्ट जो होने वाली है उसका जो रिजल्ट है वो ऑन द स्पॉट बिल्कुल भी नहीं आएगा। ठीक है, 1.5 से 2 महीने के बाद जो है आपका टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आएगा। ऑन द स्पॉट कोई भी रिजल्ट यहाँ पे नहीं आता है। तो ये कमेंट आया था, तो इसके ऊपर मैंने आंसर दे चुका हूँ। तो पॉइंट नंबर 2 की बात करते हैं, कमेंट नंबर 2 की हम लोग बात करते हैं। टाइपिंग टेस्ट में 50 में से 50 नंबर लेने के लिए क्या करना होगा। तो आपको टाइपिंग टेस्ट में मैक्सिमम नंबर अगर स्कोर करना है तो आपको जो है 100% एक्यूरेसी के साथ में मैक्सिमम स्पीड यहाँ पे आपको मेंटेन करना होगा। ठीक है, दिया गया पैसेज आपको 35 वर्ड पर मिनट के स्पीड से जो है अगर आप इंग्लिश में टाइप करते हो तो आपको टाइप करना होगा विदाउट एनी एरर, तो ही आपको 50 में से 50 नंबर यहाँ पे मिल सकते हैं। अगर आप हिंदी में टाइप कर रहे हो तो 30 वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपको टाइप करना होगा विदाउट एनी एरर। यहाँ पे आपको एरर बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप एरर करोगे तो आपके जो मार्क्स है वो डिडक्ट होंगे। तो यहाँ पे क्वालिफाई करने के लिए आपको 20 नंबर्स की जरूरत है। उसके साथ में आपको टाइपिंग की स्पीड भी बरकरार रखनी है। तो टाइपिंग की स्पीड के साथ में मिनिमम एरर आपको करना है, तो आप जो है आराम से ये टाइपिंग टेस्ट जो है क्वालिफाई कर पाओगे। ठीक है, तो यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट में 50 में से 50 लेने के लिए आपको 35 वर्ड पर मिनट के हिसाब से जो है टाइप करना होगा विथ मैक्सिमम एक्यूरेसी। तो ये इसका आंसर होगा। पॉइंट नंबर 3 की बात करते हैं, यानी कमेंट नंबर 3 की हम लोग बात करते हैं। फाइनल सिलेक्शन किस बेसिस पर होने वाला है। तो आपका जो भी फाइनल सिलेक्शन होगा वो होगा जो रिटन टेस्ट जो आपका हुआ था उसमें से आउट ऑफ 100 आपको जितने नंबर मिले थे ऑन दैट बेसिस आपका जो है फाइनल सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है। क्योंकि टाइपिंग टेस्ट और कंप्यूटर स्किल टेस्ट जो होने वाला है वो होगा आपका क्वालिफाइंग इन नेचर का। क्वालिफाइंग इन नेचर मतलब उनके जो मार्क्स है वो जोड़े नहीं जाएंगे फॉर द पोस्ट ऑफ एलडीसी एंड यूडीसी। ठीक है, तो यहाँ पे इनके मार्क्स नहीं जुड़े जाएंगे फाइनल सिलेक्शन में। तो फाइनल सिलेक्शन होगा आपका प्योरली आपका जो रिटन एग्जाम हुआ था आउट ऑफ 100, तो 100 में से आपके जितने भी नंबर होंगे तो ऑन दैट बेसिस आपका फाइनल सिलेक्शन यहाँ पे होगा। तो कमेंट नंबर 4 की हम लोग बात कर लेते हैं। अगर लिस्ट में आपका नाम सबसे नीचे हो तो एग्जाम देने जाए या ना जाए। तो ये कमेंट आया था, तो इसका आंसर है बिल्कुल आपको जाना चाहिए, एग्जाम को फेस करना चाहिए। एक आपको एक्सपीरियंस आएगा, एक आपको जो है पता चलेगा और आपका सिलेक्शन भी यहाँ पे हो सकता है। क्योंकि जो टॉप के स्टूडेंट्स होते हैं जिनको मैक्सिमम मार्क्स होते हैं रिटन एग्जामिनेशन में, तो वो भी यहाँ पे स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट जो है वो डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। काफी बार ये देखा गया है कि यहाँ पे जो अच्छे नंबर लेने वाले कैंडिडेट्स है वो टाइपिंग टेस्ट में या कंप्यूटर स्किल टेस्ट में वो डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। तो ऐसे केसेस में जो है जिनके कम नंबर्स होते हैं तो उनका भी सिलेक्शन यहाँ पे होते हुए देखे हुए। तो यहाँ पे वेटिंग लिस्ट का प्रावधान भी है। तो यहाँ पे आपका जो है चांस बनता है, अगर आप एग्जाम अपीयर करते हो तो जो है आपके सिलेक्शन के भी चांसेस यहाँ पे बनेंगे और आपको जो है अच्छा खासा एक्सपीरियंस आ जाएगा। कंप्यूटर स्किल टेस्ट का, टाइपिंग टेस्ट का काफी अच्छा एक्सपीरियंस आपको आ जाएगा और यही एक्सपीरियंस, यही अनुभव आपको आने वाले एग्जाम में ये काम आएगा। तो मेरे हिसाब से आपको जो है एग्जाम अपीयर होना चाहिए। अगर आपका नाम जो है लिस्ट में सबसे नीचे भी होगा तब भी आपको एग्जाम में अपीयर होना चाहिए। तो यही था गाइस एक वीडियो। अगर इसके अलावा अगर आपके कुछ कमेंट्स होंगे तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हो। साथ ही साथ हमारे फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें। अगर आपके कुछ भी डाउट्स होते हैं तो आप हमें फेसबुक पेज पे मैसेज कर सकते हो। थैंक यू वेरी मच गाइस फॉर वॉचिंग द वीडियो। प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब द चैनल फॉर मोर रिलेटेड वीडियोस। थैंक यू वेरी मच।